आओ सतगुरु महाराज अगे बख्शिश करते ने श्री राग महला पहला पहले पातशाह श्री राग दे विच बख्शिश करते ने गुरु नानक देव जी लब कुत्ता कूड़ चूहड़ा ठग खादा मुरदार पार निंदा पार मल मुख सुधी अग्न क्रोध चंडाल। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪਾਵਨ ਸ਼ਬਦ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਜਦੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਹਰਿਦੁਆਰ ਕੁੰਭ ਦੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਭਾਰੀ ਭੀੜ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਨ ਦੇਖੇ ਸਭ ਦੇ ਮਨ ਮੈਲੇ ਹੈ ਮਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਿਕਾਰ ਭਰੇ ਪਏ ਨੇ ਲੱਭ ਹੈ ਲੋਭ ਹੈ ਕਾਮ ਹੈ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਹੈ ਈਰਖਾ ਹੈ ਗੁਰਾਂ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰ ਦੇਈਏ ਕੋਈ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੇਈਏ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਆਪਣੇ ਵੱਲ ਖਿੱਚਣ ਲਈ ਕੋਈ ਕਾਰਜ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਰਾਤ ਜਦੋਂ ਬਤੀਤ ਹੋਈ ਸਵੇਰ ਹੋਈ ਮਹਾਰਾਜ ਗੰਗਾ ਨਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਾਣੀ ਦੇਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਵੀ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਕੇ ਸੂਰਜ ਦੇ ਉਲਟ ਪਾਸੇ ਪੱਛਮ ਦਿਸ਼ਾ ਲਹਿੰਦੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇਣ ਲੱਗ ਪਏ ਲਹਿੰਦੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਚੂਲੀਆਂ ਭਰ ਭਰ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਉਸ ਵਕਤ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਇਹ ਪੁੱਠੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦਿੰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਹਿੰਦੂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ ਨੇ ਲਹਿੰਦੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਟੇਕਦੇ ਨੇ ਆਏ ਗੰਗਾ ਤੇ ਆ ਪਾਣੀ ਪੁੱਠੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਹੁਣ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਹਿੰਦੂ ਹੈ ਜਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਇੱਕ ਨੇ ਆ ਕੇ ਪੁੱਛ ਹੀ ਲਿਆ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੂ ਹੋ ਜਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਸਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਿਆ ਦੀ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਹੈ ਗੰਗਾ ਤੇ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਪਾਣੀ ਪੁੱਠੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਤਾਂ ਗੰਗਾ 'ਚ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਕਿਉਂ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜੇ ਹਿੰਦੂ ਹੋ ਤਾਂ ਪੱਛਮ ਦੀ ਤਰਫ਼ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਪਾਣੀ ਕਿਉਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਬ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਜਲ ਕਿਹਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਪਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਮਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਆਦਿਕ ਇਹ ਪਾਣੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਦਾ ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਤਰ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਣੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਸਿਆਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹ ਤਾਂ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਦੂਰ ਲੱਖਾਂ ਮੀਲਾਂ 'ਤੇ ਵਸਦੇ ਹੋਣੇ ਆ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਣੀ ਕਿਹਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਪਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਹਾ ਬਚਨ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ ਹਰਿਦੁਆਰ ਆਉਣ ਲੱਗੇ ਸੀ ਤਾਂ ਖੇਤੀ ਬੀਜ ਕੇ ਆਏ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਖੇਤੀ ਆ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਖੇਤੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਦੇਈ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਖੇਤੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਕਿਵੇਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਮੇਰਾ ਖੇਤ ਤਾਂ ਨੇੜੇ ਹੀ ਆ ਇੱਥੋਂ ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਬਹੁਤੀ ਦੂਰ ਤੋਂ ਆਇਆ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਣੀ ਉਹ ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦਾ ਲੱਖਾਂ ਮੀਲਾਂ 'ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਕੇ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਇੱਥੋਂ ਰਾਏ ਭੋਏ ਦੀ ਤਲਵੰਡੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿ 500-400 ਮੀਲ ਹੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪਾਣੀ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਹਿ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਏ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਵੀ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਏ ਵੀ ਜਵਾਬ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਫਿਰ ਸੰਧਿਆ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਕੋਈ ਤਰਪਣ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਕੋਈ ਮਾਲਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਪ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਨ ਨਾ ਟਿਕਿਆ ਹੋਇਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮਨ ਭੱਜੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਿਧਰੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਿਧਰੇ ਇਹ ਬਚਨ ਦੇਖ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਨਰਕਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਉਂ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਟਿਕਿਆ ਤਾਂ ਬਾਹਰਲੀ ਕਿਰਿਆ ਕਿਵੇਂ ਫਲ ਦੇਵੇਗੀ ਬਾਹਰਲੀ ਕਿਰਿਆ ਬਾਹਰੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਾਲਾ ਫੜੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕੀਤੀਆਂ ਸਮਾਧੀਆਂ ਲਾ ਲਾ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋ ਇਹਦਾ ਕੀ ਫਲ ਹੋਵੇਗਾ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਨਿਰਣਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਤੇਰਾ ਮਨ ਤਾਂ ਉਹ ਫਲਾਣੇ ਥਾਂ ਗਿਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਦੂਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਦੱਸੋ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇਰੇ ਦਿੱਲੀ ਉਹ ਫਲਾਣੇ ਕੰਮ ਗਿਆ ਤੇਰਾ ਬਨਾਰਸ ਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ
फलाना काम है, कोई कहना फलाने समय फलाना काम गया, मेरा मन उत्थे चलिया गया। जदों ये सारिया ने सुनी तो सारे समझ गए भी ये तो कोई पूर्ण पुरश है। उस वक्त गुरु नानक साहब के चरण पकड़ ले आके महाराज ने देखिया भी हुण मन पसीज गया, मौका बन गया, उपदेश देना चाहिए। इन्हें एक पंडित आके कह लग्या महाराज सच्चे पातशाह असी बड़े प्यार नाल तुहानू भोजन छकाउणा, चौंका सजा के चंगी तरह शुद्ध होके लकड़ां भी धोतियां, पोचा मारिया चुल्हे नूं बहुत सोहना बना के, किसे ने दूरों तक भी नहीं देखिया, पिटिया नहीं होया, असीं बड़े प्यार नाल तुहाडे लई तैयार कीता भोजन, आओ तुसीं आओ। सो उस वक्त जदों भाई मरदाना अंदर जाण लगे कहिंदे तुसीं नहीं आ सकदे, हजूर ने आउणा। महाराज कहिंदे की गल, इह क्यों नहीं आ सकदे? कहिंदे महाराज नहीं, इह मराशी है, डूम जात है, तुसी खत्री हो इस करके। महाराज कहिंदे बंदे दे अंदर नूं देखना चाहीदा, साडा मरदाना शुद्ध है, मरदाने दा हिरदा शुद्ध है, इहदे निरछल बंदा है, नाम जपण वाला है, कीर्तन करदा है साडे नाल, ते तुसी लोग अंदरों तुहाडे अंदर पता नहीं की भरिया पिया। तुसी कहिंदे असीं नेड़े किसे नूं लगण नहीं दित्ता, भई कोई नेड़े नीवी जाति नहीं आई, कोई किसी ने दूरों भी नहीं देखा, कोई टच भी नहीं होया। महाराज सच्चे पातशाह कह लगे बंदा बाहरों तो देखने साफ सुथरा लगता तुहाडे वर्गा, पर तुहाडे अंदर किन्ना कुछ भरिया पिया। और जेड़ा भाई साडा मरदाना इहदा हिरदा साफ सुथरा, इस तरह का रौला पा के बैठे। कहिंदे महाराज फिर साडे अंदर की भरिया, किहड़ी गंदगी है? सतगुरु कहिंदे तुहाडे वड़न नाल समका चौंका पिट गया है। कहिंदे महाराज साडे अंदर की ऐसा देख लिया जी, कृपा करके हुण सानू भी दसो। सतगुरु ने यह शब्द उदो उचारिया श्री राग महला पहला, लब कुत्ता कूड़ चूहूड़ा। सतगुरु कहिंदे तुहाडे अंतशकरण रूप चौंके दे अंदर पदार्थां दे एकत्र करन दा जिहड़ा लब है ना, लोभ है, यही एक कूकर वाड़िया, कुत्ता वाड़िया होया अंदर। लब रूप कुत्ता है, ग्रीडी डॉग की कहानी सुनी होनी सारिया ने, कहिंदे तुसी तो वह है सारे कट्ठे होए वे, इस करके लालची हुंदे सी बहुत, इस बहाने तुसी पैसा पदार्थ जी असी उत्थे फलाने था लंगर लाउणा, फलाने थां दे उत्ते आ करना, लोकी फिर थोनू बहुत समान दे जांदे ने, तुसी ओह समान खवाउंदे तां थोड़ा ही हो, बेच छड्डदे हो सारा ही, फिर उस पैसे कमा के वह लोभ ही होया। लभ हुंदा खाण दा, ते इसे प्रकार लोभ है जोड़न दा। कूड़ चूड़ा जिहड़ा झूठ बोलना है हमेशा, यह चूड़ा नाल रख्या होया तुसी, क्योंकि उन्हां समयां दे विच लोगां दे विच उन्हां ने यह चीज़ां बनाईयां होईयां सी, खत्री फिर ब्राह्मण फिर वैश फिर नीवी जाति सी सूदर, गंदगी वगैरह सफाई करन वाले नूं अखर वरतदे सन। महाराज सच्चे पातशाह कहण लगे जिहनूं तुसी कहिंदे बड़ा चूड़ा है माड़ा बंदा, वह पवित्र हो सकता है पर तुसी नहीं हो सकते, क्योंकि तुहाडे अंदर ही गंदगी भरी पई है। ठग खादा मुरदार, जिहड़ा तुसी लोकां नूं ठग के खांदे हो यही तुसी मुरदार हुंदा, मरे हुए पशु दा खाणा खांदे हो, एडा भैड़ा थोड़े हालात ने जिहड़े अंदर ले, क्योंकि दुनिया के अंदर कोई उपदेश करता है ही नहीं सी कई हजारां सालां तों, जदों ना उपदेश करता कोई आवे प्रभावी बंदा दुनिया के अंदर ना आवे, जदों कई सौ हजार साल लंघ जाण तां लोग समझदे ने धर्म करम एवें आ, फिर परमेशर अपना कोई स्वरूप कोई किसी की सेवा ला के दुनिया से भेजते ने, जाओ जाके समझा के आओ दुनिया नूं, दुनिया के अंदर कुमत आ जाती अपने आप ही, लोकी अपने मन दियां मर्जियां करनियां शुरू कर देंदे ने। फिर सतगुरु महाराज कहिंदे होर थोड़े नाल की है,
पार निंदा पार माल मुख सुधी तो ये सुधी पाठ नहीं करना इत्थे कहने सुधी हुई है सुधी भाव निरी हुई जिहड़ी मूंह नाल पराई निंदिया करदे हुए सुधी तो भाव शुद्ध नरोल पर मल दूजे दी सो गंदगी खाण वाली गल है जिहड़ी पराई निंदा करनी है ये तो पराए दे पाप खा ले सारे निंदा करके निंदा किनू कहते जी कहने निंदा वह गल है जिहड़ी देखी ना होवे अखी ते उई सुनी होवे एक दूजे तो फिर वह खंभा दियां डारां बना बना के गाहां वड्डी सारी एड्डी वड्डी गल बना देनी छोटी जी तो कि गल सिरे ही ला देनी फिर इन्नी निंदा करनी इन्नी निंदा करनी कि जिहड़ी गल कदे होई ही नहीं जब जाके उस बंदे नूं आपां पुछदे वी आह गल लोक कहिंदे ने उह कहिंदे इह तां गल होई नहीं लोक तां एक चीज की गाहां हजार गुणा वधा के गल करदे ने ओही निंदा हो गई निंदा होने विच जिहदी निंदा कीती उहदी तां सारी जन्मां जन्मां की मैल खा गए लोकी वह तां शुद्ध हो गया पर आप मैले हो गए इस करके तुहाडे अंदर जिहड़ी निंदा है निंदा करन दी हर वक्त मैल ही खांदे हो तुसी लोकां दी बैठ के कदे तुसी किहड़ा राम राम जपिया किहड़ा कोई धार्मिक ग्रंथ पढ़ते हो इस करके तुसी ओ जी इन्ना खा गया फलाने ने आह कर दिता अजकल भी यही सारा चलता है हुण समा मुड़ के उन्ना ही फिर आ गया उसे तरह का अग्न क्रोध चंडाल जिस वेले गुस्सा आउंदा पहला तो अपने अंदरों सड़दा फिर यही दूजे नूं साड़दा फिर दूजियां नूं गाली गलोज घसुन मुक्की लड़ाई झगड़ा महाराज सच्चे पातशाह कहिंदे ने इह फिर जिहड़ा है ना क्रोध यह चंडाल का रूप लै लैंदा चंडालां वाला काम हुंदा क्रोध का काल कूट अर क्रोध मैं बड़ो अंतरो आहे क्रोध निजासरा को दह बिखना सो इस करके सास दाहे जिहड़ी ये जहर है जहर जिस भांडे दे विच पई है उहनूं नहीं साड़दी मारदी नहीं क्योंकि जहर जदों अपने अंदर जांदी उदों ही खराब करदी आपां नूं पर गुस्सा गुस्सा तां जिहड़े भांडे च पिया जिस शरीर च आ गया उहनूं भी साड़दा है दूजे नूं भी साड़दा तीजे नूं भी साड़दा एक बंदा घर च गुस्से च आया सारे घर का ही माहौल खराब कर दिता संगत विच एक गुस्से हो गया सारी संगत विच ही गुस्सा फैल गया वो सारयां नूं ही तंग करी जांदे इक्को ही गुस्से वाला बंदा इस करके सतगुरु कहिंदे अग्न क्रोध चंडाल थोड़े अंदर ये चीज़ां भरियां पईयां ने रस कस आप सलाहना ए कर्म मेरे करतार कहिंदे हे मेरे वाहिगुरु हे मेरे करतार जीवन का यह कर्म इस तरह का भैड़े कर्म ने कि रसा कसा खा के कस हुंदा कसीस दे के कढ़े हुए रस आ माड़ियां चीज़ां जिहड़ियां लोग पींदे आ इस तरह उन्होंने खा पी के फिर अपनी शलाघा करनी असी सब तो चंगे हैं रस कस खा के आप सलाहना नाले तो सारा कुछ खा पी जाना ते नाले अपनी सिफत कर देखो जी साडे मना च बाल बिंग नहीं है इन्हें ठीक असी खांदे पींदे हैं आ जिहड़े गुरुद्वारे लोग जांदे इन्हां च तो बहुत बिंग बल हुंदे कसूर संगत च ही कढ़ी जाना इसे तरह ही दुनिया की शुरू तो एक लैके नीति चली आउंदी आ माड़े काम करके भी कहना कि साडा तो मन साफ है जी देखो असी तो ताइयां नहीं पाठ करते साडा तो मन साफ है नाले इन्ने बिंग बालने विच ये कर्म मेरे करतार हे मेरे वाहेगुरु दुनिया के अजे कर्म हो गया जिहड़ा बंदा चोर है डाकू है जिहड़ा बंदा माड़ा वह तो कहिंदे मैं संत महात्मा गुरमुख प्यारा ते जिहड़े संगत विच रहिंदे ने सेवा करदे ने कहिंदे इह तां खा गया लुट के इह खा गया सारा कुछ इह तां बहुत भैड़ा आदमी है उहनूं भैड़ा बना छड्डदे आ बाबा बोलिया पत होए महाराज कहिंदे भाई इहो जिहा बचन बोलना चाहीदा जिहदे करके बंदे की इज्जत बने माड़ा अखर नहीं बोलना चाहीदा किसे नूं पहलां भी समझा आए ने कि निंदा करनी चंगी गल नहीं हुंदी
फिर खा पी के अपनी ही सिफत करी जानी, ये दूजे की निंदा करनी चंगी गल नहीं है। उत्तम से दर उत्तम कही यह, नीच कर्म बहरोए रहाओ। कहने जेड़े भजन सिमरन रूप उत्तम कर्मां नूं करन वाले बंदे ने उही मनुख वाहिगुरु दे दरबार विच उत्तम कहे जांदे ने। उत्तम से दर उत्तम कही है, नीच कर्म बहरोए। जेड़े नीवें कर्मां नूं करन वाले ने पुरश जिथे भी बैठदे ने उत्थे बह के रोंदे ने पिटदे ने, वो रोई पिटी हो जांदे ने हर वक्त, क्योंकि वह कर्म ही नीच है उन्हां दा। साढ़े हिरदे च नाम क्यों नहीं ठहरदा महाराज, फिर यह कृपा करके दसो। महाराज कहने हुण हिरदा अंदरों खाली तो होवे फिर तो कुछ बसे। हिरदा तो थोड़ा भरिया पिया बहुत चीजा भरिया। कहने महाराज हिरदे च की भरिया साढ़े च कृपा करके भी दसो। महाराज सच्चे पातशाह कहन लगे, रस सोयना रस रूपा कामण रस परमल की वास। कहने तुहाडे अंदर सोने के गहने बनाउण दा बड़ा रस है। सोना इकट्ठा कर लीए, चांदी के भांडे बना लीए। रस सोयना रस रूपा, रूपा कहने चांदी नूं। फिर इसे तरह ही कामण, इस्त्री नाल प्रेम करन दा रस थोड़े अंदर, विकारी बने रहने हर वक्त। रस परमल की वास, शरीर उपर परमल हुंदा चंदन की वासना लाउणी, खुशबूआं लाउणियां, हुण सेंट बन गए। बस वह छिड़क लिया, सोना पा लिया, चांदी बना ली, परमल कट्ठा पाठ है। पहला पाठ आया सी उपर पर निंदा पर मल, ये अड अड है लल्ले नूं औंकड़ाया। पर मल हुंदी पराई मैल, जिथे पाठ आऊगा परमल उथे हुंदा चंदन दा अर्थ है। पाठ एक ही देखण नूं, इस करके ये ध्यान रखना हमेशा। रस घोड़े रस सेजा मंदर, रस मीठा रस मास। घोड़िया ते चढ़ के सैर करनी, ये एक बंदे नूं रस हुंदा। मेरे को 5 लाख का घोड़ा, मेरे को 50 लाख का घोड़ा, ये भी रस ही है। रस घोड़े रस सेजा, चंगिया चंगिया सेजा, वधिया महंगे बैड लिया के राजे महाराजे उहदे च हीरे मोती जड़ा के सोने दे पावे। फुल्लां दी सेजा, कदे कोई सेजा बना के उहते सौण दा रस। फिर रस मीठा, सोहणे सोहणे मंदरां दे बनाउण दा रस, फिर मिठे मिठे पदार्थां दे खाण दा रस। रस सेजा फिर मंदर, मंदर जिहड़े हुंदे घर, फिर रस मीठा मिठे मिठे पदार्थ सोहणे सोहणे खाइए मौजां करिए। रस मास, मास शराब आदकां दे खाण पीण दा रस चिंबड़िया होया थानू दुनिया च। गुरु नानक साहब ने तो बहुत हटाया इस पास्यों, मास नहीं खाना मास नहीं खाना, बार बार उपदेश करते ने। सतगुरु कहते ने एते रस शरीर के कै घाटे नाम निवास। जबकि शरीर के अंदर इन्ने रस पैदा हो रहे ने, कदे जीव का रस, कदे शरीर का रस, कदे विषयां का रस, कदे कन्ना का रस, कदे अखां का रस, तां वाहिगुरू का नाम हिरदे च किवें वस सकदा जद इन्नियां चीजां पहलां ही अंदर बैठियां ने। पहलां तां लब कुत्ता कूड़ चूड़ा ठग खादा मुरदार, पर निंदा पर मल, मुख सुधि अग्न क्रोध चंडाल, रस कस आप सलाहना, ये कर्म मेरे करतार, इन्ना तां पहलां ही दस्से आए ने। हुण रस सोयना रस रूपा कामण रस परमल की वास, इसे प्रकार वास हुंदी खुशबू आदक भी लैण नूं कहिंदे ने। फिर रस घोड़े रस सेजा, फिर मंदर रस मीठा रस मास, ये 9 के 10 रस ने शरीर दे अंदर। ये जो 10 रस एक बंदे च होण, फिर वो नाम दा रस भी भालदा फिरे। सतगुरु कहिंदे पहलां इन्हां 10 रसां नूं इक पासे करके रखो। एते रस छोड़ होवै सन्यासी, पहलां तां उह सारे नाम दा रस लैणा, जे तां इह 10 रस छड्डणे पैणे ने। मंजूर है तां छड्ड दिओ, नाम दा रस लैण लई सब छड्डणा पैंदा। इक मन हो के दसो इंद्रियां दे विच्चों निकल के बिरती नूं उपर लै के जाणा। जदों बिल्कुल शरीर चो निकल के उपर लै गए बिरती नूं,
एक ओ अंकार कह के सारे शरीर दे विच खिंडे हुए मन नूं, एक ओंकार कह के जो मस्तक दे विच एक कर लिया उन्हूं लिजा के बिरती थल्यों तोड़ ली सारी स्वादां विचों, तां जाके फिर नाम दा रस आउणा प्रारंभ हुंदा। तां सतगुरु कहिंदे जित बोलिया पत पाई है सो बोलिया प्रवान। जिन्हां दे बचन बोलण नाल इज्जत बनदी है ना उही बोले हुए बचन प्रवान नीक हुंदे ने। कहने महाराज इहदा की भाव है भी बोलना किवें चाहीदा किहड़ा नहीं चाहीदा। सतगुरु कहिंदे फिक्का बोल विगुचणा सुन मूर्ख मन अजाण। कहिंदे मन दे अज्ञात मूर्ख पुरशा सुनना कर, फिक्का बचन बोल के मगरों विगुचणा तो भाव खराब ही हुंदा, बंदा पश्चाताप ही करना पैंदा। क्योंकि फिक्का बोलता नानक फिक्का बोलिया तन मन फिक्का होए, फिक्को फिक्का सदिया फिक्के फिक्की सोए, फिक्का दरगा सटिया मोह तुक्का मिक्के पाए। इस करके ये सारा कुछ जिहड़ा ना फिक्का ही फिक्का हो गया है। ता सतगुरु महाराज कहिंदे ने फिक्का मूर्ख आखिए पाणा लहै सजाए। फिर पाणा नाम हन जुत्ती दा, फिर कोई माड़ा तो एक बार बोल गया पर दुनिया मगर पै गई टुट के, फिर बहुत कुटिया उन्हूं क्यों बोलिया इदा दी गल। सो महाराज सच्चे पातशाह कहिंदे ने इस करके फिक्का दरग है सटिया मोहे थुक्का मिक जिहड़ियां हैगियां उह पैंदियां मूंह दे उत्ते। इस करके ये सारिया चीजा जिहड़ियां सतगुरु महाराज सच्चे पातशाह ने उन्हां नूं समझाउणा कीतियां ने। हुण सतगुरु महाराज ने यह समझा के कि जो तिस भाव है से भले होर के कहण वखाण। जिहड़े मनुख परमात्मा नूं भाउंदे ने ना वह चंगे ने, जो तिस भाव है से भले। नाम तो बिना होर जिहड़ा वखाण ना प्रसंगां दे कहण दा की लाभ है। नाम तो बिना आपां जिन्नियां गल्लां करदे हैं, अखबार है इहनूं दो घंटे पढ़ लो, तीन पढ़ लो, चार पढ़ लो, ये किसी लेखे च नहीं हुंदा, कुछ भी नहीं हुंदा उहदे च। बस ये है कि वह पढ़ी जाओ, टीवी देखी जाओ, टीवी चो फिर की निकलिया। जदों बंदा सियाणा हो जांदा फिर वह देखदा ही नहीं, पढ़दा ही नहीं इन्हां चीज़ां नूं। नाम जपण वाले तो बिल्कुल ही गल भी नहीं करके राजी किसी नाल। कहिंदे जिहड़ी गल करन दा कोई फायदा नहीं, जे दो जाने बैठ भी गए सवाए निंदा चुगली तो होर गल नहीं होनी कोई, जां कोई विकारां दी गल होगी धक्के नाल ही अगले दे मूहों कढाई जाणगे, होर फिर नवीं ताजी। बस यही कही जाणगे फिर नवीं ताजी होर। महापुरख कथा करके हटे, दो घंटे बड़ी सोहनी कथा कीती। सो उस वक्त एक प्रेमी आके बह गया, कहना महाराज होर फिर कोई विचार सुनाओ। कहिंदे हस के दो घंटे सुना के तो आया। कहिंदे जी फिर घड़ी के बाद फिर कह देवे, होर सुनाओ जी फिर। महापुरख कहिंदे इसते उपर नहीं विचार, जाके मन बसिया निरंकार। इहदे उत्ते होर किहड़ी विचार तैनूं सुनावा, गुरबाणी दी विचार नालों वड्डी विचार कहड़ी हो सकती है, सुना तां दित्ती है। इस करके महाराज कहने संसार दे लोक होर होर करके नवी गल, होर नवी ताजी की सुनाउणी नवी ताजी, कुछ भी नहीं है। इहदे नालों जिन्नी नवी ताजी सुननी है वह बंदा गुरबाणी सुने, कथा सुने, कीर्तन सुने, कोई चंगी चीज सुने, जिहदे नाल जिंदगी दा परलोक दा आपां नूं ज्यादा लाभ हुंदा है। तो इस करके महाराज सच्चे पातशाह हुण आपां नूं की कहिंदे ने, तिन मत तिन पत तिन धन पल्लै। इहनूं कहिंदे संथ्या। संथ्या तो बिना विश्राम लगदा ही नहीं। इह संथ्या बड़ी वार करनी पैंदी। पहलां तो उस्ताद ही किन्नी वार पढ़ाउंदा, फिर उस्ताद कहिंदा जां 25 वारी पढ़ शाम तक। हुण 25 वारी इही पढ़ी जांदे बैठे, फिर शाम नूं फिर उन्हूं सुनाउणी है। तीन साल विच इह होई, अगले दो साल विच फिर संथ्या शुरू हो जांदी, 15 वारी फिर पढ़ के सुनावी। इउं इक संथ्या 25 ते 5 30 ते 10 40 वारी होई। 40 सहज पाठां विच तां इक संथ्या ही जाके हुंदी सही विद्यार्थी दी। हुण तां खैर गल्लां ही खत्म हो गईआं, हुण तां अगला कहिंदा मैनूं बस 6 महीनिआं च पढ़ के आओ जावां मैं।
ਇਹ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਫਿਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਹੀ ਲੱਗਦੇ ਤੁਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਭੁੱਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਨ ਚ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਫਿਰ ਦੇਖੀਏ, ਤਿੰਨ ਮਤ ਤਿੰਨ ਪਤ ਤਿੰਨ ਧਨ ਪੱਲੇ ਜਿਨ ਹਿਰਦੈ ਰਹਿਆ ਸਮਾਏ। ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਕਿੰਨੇ ਅੱਖਰ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਵਜਨ ਹੈ। ਮਤ ਅੱਖਰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕਸਿਆ, ਪਤ ਭੋਲਾ ਬੋਲਣਾ। ਜੇ ਕਹੀਏ ਤਿੰਨ ਮਤ ਤਿੰਨ ਪਤ, ਹੁਣ ਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਪੱਤੇ, ਸੁੱਕੇ ਹੋਏ ਪੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਡਿੱਗਦੇ ਆ, ਪਤ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੋਲਣ ਦਾ ਢੰਗ ਸਿੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕਥਾ ਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਹੀ ਕਰਨੀਆਂ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਸੰਥਿਆ ਵੀ ਹੋਈ ਜਾਣੀ ਆਪਣੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਤ ਅਕਲ ਚੰਗੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਤ ਆਬਰੋ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਹੈ, ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਪੱਲੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਧਨ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੁੱਧੀ ਰੂਪ ਪੱਲੇ ਸ਼ੁਭ ਗੁਣਾਂ ਰੂਪੀ ਧਨ ਹੈ। ਕਿੰਨਾ ਦੇ ਜੀ? ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਮਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਨ ਹਿਰਦੈ ਰਹਿਆ ਸਮਾਏ। ਤਿੰਨ ਕਾ ਕਿਆ ਸਾ ਲਾਹਣਾ ਅਵਰ ਸਵਾਲ ਲਿਆਓ ਕਾਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਕੀ ਕਰੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਸਲਾਹਣਾ ਕਰੇ। ਤਿੰਨ ਕਾ ਕਿਆ ਸਾ ਲਾਹਣਾ ਅਵਰ ਸਵਾਲ ਲਿਆਓ ਕਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਲਾਹਣਾ ਕਰੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਹਾਤਮਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਕੌਣ ਸਲਾਹਣੇ ਯੋਗ ਹੈ? ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਹਾਤਮਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਅਵਰ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਮਨਮੁੱਖ ਪੁਰਸ਼ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਸਲਾਹਣਾ? ਮਨਮੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸਲਾਹਣਾ? ਇਸ ਕਰਕੇ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸਲਾਹਤਾ ਕਰੀਏ, ਮਿਲ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੇ ਬਚਨ ਕਰੀਏ, ਕਬੀਰ ਜੀ ਦੇ, ਫਰੀਦ ਜੀ ਦੇ, ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਦੇ, ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਭਗਤੀ ਕੀਤੀ। ਰਾਮ ਜਪੋ ਜੀ ਐਸੇ ਐਸੇ, ਧਰੂ ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਜਪਿਓ ਹਰ ਜੈਸੇ। ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਬਹਾਰੇ ਰੱਚ ਹੈ ਦਾਨ ਨਾਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਨੁੱਖ ਲੋਕ ਨੇ, ਮਨਮੁੱਖ ਲੋਕ ਨੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨੇ, ਨਦਰੀ ਬਾਹਰੇ, ਉਹ ਦਾਨ ਦਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਚਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਨਾਏ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਜਪਦੇ। ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਬਾਹਰੇ ਰੱਚ ਹੈ ਦਾਨ ਨਾ ਨਾਏ। ਦਾਨ ਤੇ ਰੋਕ ਕੇ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਨਾ ਨਾਏ ਵੱਖਰਾ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਰੱਚ ਹੈ ਦਾਨ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਾਨ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਦਾਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਚੀਜ਼ ਮਨ ਲੱਗਿਆ। ਉਹ ਰੱਬ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਰੱਬ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਪਰ ਕਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਦਾਤ ਪਿਆਰੀ ਵਿਸਰਿਆ ਦਾਤਾਰਾ, ਜਾਣੈ ਨਾਹੀ ਮਰਨ ਵਿਚਾਰਾ। ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਦਾਨ ਲੈਣ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਚਦੇ ਨੇ, ਨਾਮ ਜਪਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਪਾਂਡੇ। ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਬਾਹਰੇ ਰੱਚ ਹੈ ਦਾਨ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਜਾਨਣ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਚਦੇ। ਦਾਨ ਦਾ ਅਰਥ ਜਾਨਣਾ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਦਾਨਾ ਪੁਰਸ਼, ਦਾਨੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਜਾਨਣਾ। ਉਹ ਨਾਮ ਰੂਪ ਪ੍ਰਪੰਚ ਵਿੱਚ ਰਚਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਦਾਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਨਾਮ ਦੇ ਜਪਣੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਕਰਕੇ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋ ਗਏ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰੇ, ਉਹ ਦਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਚਦੇ, ਉਹ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਚਦੇ ਨੇ। ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ, ਇਹਦਾ ਇਉਂ ਵੀ ਅੰਤਰੀ ਭਾਵ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਹੋ ਗਈ, ਉਹ ਹੋ ਗਏ ਬਾਹਰੇ, ਉਹ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਬਾਹਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਪਾਸੇ ਹੋ ਗਏ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ, ਛੱਡ ਕੇ ਸਭ ਕੁਛ, ਉਹ ਫਿਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਚ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਦਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਚਦੇ। ਰੱਚ ਹੈ ਦਾਨ ਨਾ, ਉਹ ਦਾਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਚਦੇ। ਦੇਖੋ ਉਲਟ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ ਹੁਣ, ਨਾਏ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਾਹਦੇ 'ਚ ਰਚਦੇ ਨੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਿੱਚ ਰਚ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਲੋਕ ਦਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਰਚ ਜਾਂਦੇ, ਉਹ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਚਦੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਦਾਨ ਲੈਣ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਚਦੇ, ਕੇਵਲ ਨਾਮ ਚਿੰਤਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ।